हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं टेक्नो फ़ोन में कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रहा है तो कैसे ठीक करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जहाँ पर सभी ऐप रहते हैं उस सेटिंग्स में आ जाएंगे और अब यहाँ पर आने के बाद नीचे आकर फ़ोन ऐप को ढूंढना है जिस ऐप से फ़ोन लगाते हैं। देखिए यहाँ पर ऐप आ चुका है, इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर देखिए स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। और अब यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। और ऐसा करने से फ़ोन से कोई नंबर डिलीट नहीं होगा। और अब आना है बैक, तो इसी सेटिंग में परमिशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और नीचे आ जाना है। और अब यहाँ पर चेक करना है, अगर कोई परमिशन अलाउ नहीं रहेगी तो उस परमिशन को अलाउ कर देना है। जैसे कि यहाँ पर नॉट अलाउ का ऑप्शन है, इसके नीचे जो भी परमिशन है अलाउ नहीं है तो हम इन पर क्लिक करते हैं। अब ऊपर अलाउ का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करके बैक आ जाना है। देखिए परमिशन अलाउ हो जाएगा। इस तरह से आप अपने फ़ोन में सभी परमिशन को अलाउ कर देना। तो देखिए अब हमने इतना कर दिया। अब आना है बैक और अब इसी सेटिंग में ऊपर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना है। इतना कर लेने के बाद अब आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। और जैसे ही इतना कर लेंगे फिर आप जब भी कॉल पर बात करेंगे तो आवाज़ जाएगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और इस तरह से ही कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।